अच्छा बाबू, डॉग कैसे बोलता है? बू कैसे? बू बाबू। और कैट कैसे बोलती है? माँ म्याऊ। अच्छा, और टाइगर कैसे बोलता है? टाइगर कैसे बोलता है? अच्छी। अच्छा, और मुर्गी कैसे बोलती है? हम्म? कुकू कुकू। ऐसे? अच्छा, और पिजन कैसे बोलता है? कुकू पिजन, आपको नहीं पता पिजन कैसे बोलता है? नहीं, पिजन बोलता है टुक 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 टुक। ऐसे, हाँ।